हेलो गाइस, क्या आप सोच रहे हो कि 15,000 के अंदर में एक अच्छा सा पीसी बनाया जाए जिसमें गेमिंग के साथ साथ और भी बहुत सारे काम हो जाए, जैसे पेंट हो गया, वर्ड्स हो गया, एक्सेल हो गया एंड पावर पॉइंट हो गया। तो यार इस वीडियो पे ना आप तोड़ फोड़ के रुक सकते हो। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम वीडियो में एंटर करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहला जो चीज़ चूज़ करा है वो है प्रोसेसर। वो है AMD की तरफ से। अब भाई आप बोलोगे कि AMD क्यों लिया, इंटेल का कोई प्रोसेसर क्यों नहीं लिया। तो भाई पहली चीज़ तो ये है कि जिस बजट पे मैंने इस प्रोसेसर को चूज़ करा है ना, उस बजट पे जो एम इंटेल का प्रोसेसर मिलेगा उसमें उतना कोर होगा नहीं। और कोर की बात तो छोड़ दो, यहाँ पे मैंने डुअल कोर प्रोसेसर यूज़ करा है। तो बाय द वे ये अच्छा है इंटेल से वैसे भी। तो यहाँ पे मैंने चूज़ करा है AMD A6 7480 डुअल कोर प्रोसेसर। आई नो कि ये वन ऑफ द बेस्ट नहीं है, पर फिर भी हम इस प्राइस सेगमेंट पे देखें तो ये काफ़ी अच्छा प्रोसेसर होने वाला है, जिससे आपको काफ़ी ऑसम गेमिंग या फिर नॉर्मल वर्क्स देखने को मिल जाएंगे। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम नाउ मूविंग टू द मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड में हमने चूज़ करा है Asus A68 HMK DDR3 मदरबोर्ड, जिसकी प्राइस अब इंडिया में 3,000 के आसपास चल रही है। ऑफलाइन चेक करोगे तो 3,550 रुपये ऐसा करके कुछ मिलेगा, लेकिन आप ऑफलाइन चेकआउट करो तो 3,000 का ये पड़ जाएगा। सो अगर आप मतलब ऑनलाइन परचेज करने की सोच रहे हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में सारी चीज़ों का लिंक दे रखा है, तो आप मुझे वहाँ से चेकआउट कर लो। और बात करूँ तीसरी चीज़ जो है रैम, तो यहाँ पे मैंने अपने बजट के हिसाब से DDR3 रैम चूज करा है 4 GB का, जो कि काफ़ी अच्छा है। 1,947 रुपये में पड़ जाएगा आपको ऑफलाइन। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों, इसमें कोई चेंज नहीं देखने को मिलेगा। हाइपर एक्स है, किंगस्टन हाइपर एक्स का DDR3 4 GB रैम है। तो आई थिंक छोटे मोटे वर्क्स में भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अब मूविंग टू द स्टोरेज, मैंने स्टार्टिंग में देखा कि एक 1,900 का था, वो 500 GB का था, और एक 3,000 का था, वो 1 TB का था। तो मैंने सोचा WD 1 TB का ही अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे आप जा सकते हो, अगर आप 1,000 रुपये बचाना चाहते हो ना, तो आप जा सकते हो इस PC 1,900 के थ्रू। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा कि आप 1,000 रुपये एक्स्ट्रा लगाओ और 1 TB के साथ जाओ। फिर भी ये मतलब 14,000 मीन्स 15,000 के बजट में का ही PC है। आप अगर 1 TB हार्ड ड्राइव भी चूज़ करते हो तो यहाँ पे हम चूज़ करेंगे 1 TB हार्ड ड्राइव, ओके, WD का। और मूविंग टू द SMPS, मैंने यहाँ पे चूज़ करा है सर्कल का 400 वाट का SMPS, क्योंकि यहाँ पे मैंने कुछ इतना तगड़ा चीज़ तो लगाया नहीं कि मतलब काफ़ी ज़्यादा इसको पावर चाहिए। तो और साथ में 1 GB 1 ईयर का आपको वारंटी भी मिल जाता है। तो ये सबसे कमाल की बात, मज़े की बात लगी मेरे को। और ना यहाँ ये बहुत कम प्राइस में देखने को मिल रहा है, ओनली 873 में। सो गाइज नाउ मूविंग टू द कैबिनेट। तो भाई मतलब हम जानते हैं कि हमारा PC चीप है, आपके घर वाले जान रहे होंगे कि आपका PC थोड़ा सा सस्ता है, लो बजट का है, पर आपके दोस्त लोग नहीं जान रहे होंगे। तो मतलब आप ना यहाँ पे थोड़ा सा इन्वेस्ट करोगे कैबिनेट पे। तो मैंने यहाँ पे चूज़ करा है 2600 का, एंड्स का है मिड टावर वाला कैबिनेट। तो यहाँ पे आपको RGB फैन भी देखने को मिल जाते हैं, तो और रात में काम करने में यार तो ऑसम लगेगा। तो और ओवरऑल जब आप इन सारी चीज़ों को मिक्स करोगे तो आपका जो बजट बनेगा वो होगा 14,390 रुपीज़। तो इवन मतलब आपके 14,500 से भी कम में भी PC रेडी हो चुका है। तो और इफ़ यू जस्ट वांट टू प्ले PUBG एंड कॉल ऑफ ड्यूटी, तो आप ना वहाँ पे लगा सकते हो ग्राफिक्स कार्ड, जो कि ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं 3 से 4 हज़ार रुपये के बीच में अच्छे से ग्राफिक्स कार्ड। तो मैं वो प्रेफर करूँगा आपको, तो आप उनके थ्रू जा सकते हो। बट फ़िलहाल हमारा बजट नहीं अलाउ करता है, तो हम 15,000 के अंदर में सिमट कर रह जाते हैं। सो गाइज, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो एंड स्टार्ट फॉलोइंग अस। बाय बाय।